तो गाइस पूरे फ्री फायर कम्युनिटी में चिंटू का सिर्फ एक ही दुश्मन है, छिंदरा चच्चा। राउडी भाई, एक तो उस बदतमीज को चच्चा बोल के इज्जत मत दो। अबे चिंटू, मुझे उससे थोड़ी ना प्रॉब्लम है, तुझे उससे प्रॉब्लम है। वो तेरा बाजा बजाता है, मेरा थोड़ी ना। आगे आगे आगे। और छिंदरा चच्चा, क्या हाल चाल? तोहर नानी को जाके पूछियो, बता देगी। बच गया बाजा, आपका भी बच गया ना। अरे बच्चे, दो बड़ों के बीच में अपना टांग नहीं अड़ाते। सिर्फ टांग, मैं तो अपनी तीसरी टांग भी अड़ाऊंगा बुढ़ा बहन का। बड़ा बदतमीज बच्चा है यार। क्यों, तेरी दादी के सपने माने लगाऊं क्या? अबे राउडी, देख रहे हो इसका बदतमीजी? कितना बदतमीज लौंडा है। ना ना, हमारा चिंटू तो काफी दिल का साफ और सीधा लड़का है। चिंटू सॉरी बोल दे। मेरा घंटा बोले इसे सॉरी।